नमस्कार, मैं हूँ रौनक और बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप सभी का मेडिया दर्बाल के इंटरेइन्मेन चैनल पर आज मैं बात करूंगे एकता कपूर के सिरियल नागीन की नागिन शो इतना हिट रहा कि एक्ता कपूर ने नागिन सिरियल के फैंस के लिए सीजन 1, 2, 3, 4 के बाद सीजन 5 तक बनाया हाली में ये खबर आ रही थी कि नागिन सीजन 6 भी आने वाला है कौन सी एक्ट्रेस सिरियल के लीड रोल में नजर आएंगी ये नागिन सिरियल के फैंस में जानने की इच्छा सोशल मीडिया पर फूब दिखी और हाली में नागिन सीजन 3 और नागिन सीजन 4 की नागिन की महा संगम का वीडियो सामने आया है नागिन सीरियल के अब फैंस ये अंदाजा लगा रहे हैं कि कहीं सुर्भी जोती और अनिता हस्नंदानी दोनों नए नागिन की तैयारी तो नहीं कर रहे हैं चलिए बीना देर किये मैं आपको बता ही देती हूँ अक्टर्स सुर्भी जोती और अनिता हस्नंदानी की दोस्ती और संगम हम सबी ने देख रखा हैं लेकिन दोनों की दोस्ती ओफ स्क्रीन भी जबदस्थ हैं नागीन सिरियल की अनिता हसनन्दानी सोशल मीडिया पर हमेशा ही अक्टिव नजर आती है और समय समय पर अपने फैंस के साथ वीडियो के जरीए अपनी जिंदगी की खास पलो को शेयर भी करती है ऐसे ही एक वीडियो अनिता के इंस्टाग्राम अकाउंट पर अपने फैंस के लिए साजा किया है उस वीडियो में नागीन सीजन 3 और नागीन सीजन 4 की नागीन की ये जोड़ी एक बर फिर कमाल दिखा रही है दोनों की फ्रेंड्शिप गोल्स पर ये वीडियो में दोनों ही मस्ती करते हुए नजर आ रही है अनिता की इस वीडियो पर अनिता के पती रोहित ने भी बहुत मज़ेदार कमेंट करते हुए लिखा है कि बतकिस्मती से तुम लोगों की आधी टीवी की गोसिप तो मुझे पता है क्योंकि तुम लड़किया हमेशा ही फोन पर गोसिप करती रहती हो सुर्वी जोती ने इस वीडियो में वाइट कलर का टॉप पहना हुआ है तो वही अनिता टाइगर प्रेंट टॉप पहने हुए बहुत खुबसूरत नजर आ रही और वीडियो में सुर्वी अनिता के हैस्टैल्ट ही करते हुए ये मैसेज देती है कि लोगों को हमेशा ही लगता है तो अक्टरस अच्छी बेस्ट्रेंड नहीं हो सकती और वो हमेशा मेकप में रहती है और उन्हें गौसिप करना बहुत पसंद होता है तो ये थी बात आपकी पेवरिट सुर्वी जोती और अनिता हस्ननदानी की आज के लिए बस इतना ही अब मुझे यानि रौनको दीजी इजाज़त फिर से कल मुलकात होगी टीवे दुनिया के छोटे पड़े से में मैं आपके लिए नही नही खबरे लाती रहूंगी और आज का मेरे ये वीडियो आपको क्यासा लगा जरूर बताईए का कमेंट बॉक्स में हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राब करना बिल्कुल ना भूले दने वादू